Hello students, I am Dilkhush Vaishnav, your English teacher. Today we will learn about sound of TH. आज हम पढ़ेंगे sound of TH. Students, कल हमने क्या पढ़ा था? Sound of CH and SS sound. ओके, उनका फोनिक साउंड क्या था आपको पता है. आज हम पढ़ेंगे sound of TH. Sound of TH का जो फोनिक साउंड होता है वो कौन सा? द एंड थ. अब इसी से कुछ जो स्पेलिंग्स बन रही है इसी से फोनिक साउंड की अपन देखे. सबसे पहले जो वर्ड्स आते हैं उनको लेके तो देखिए अपन सबसे पहले लेते हैं ई आई एंड वाई. ओके, इससे जो टी एच के बाद जब ई आई एंड वाई आता है उसका फोनिक साउंड क्या होता है? द. क्या होता है? द. ओके, इसके जो कुछ स्पेलिंग्स है वो अपन देखे. स्टार्ट. ए एन ओ टी एच ई आर. अनदर. क्या होता है? अनदर. अब देखो मैंने आपको क्या कहा था कि टी एच के बाद जब ई आता तो इसका साउंड फोनिक क्या होगा? द. अब देखो टी एच के बाद क्या आ रहा है? ई. तो इनका फोनिक साउंड क्या हो गया? द. इसकी कुछ और स्पेलिंग्स लेते हैं अपन, जैसे कि बी आर ओ टी एच ई आर. ब्रदर. क्या होता है? ब्रदर. आए ना फोनिक साउंड द का. और देखे स्पेलिंग्स. एम ओ टी एच ई आर. मदर. क्या था? मदर. आ रहा ना फोनिक साउंड द का. और देखे वर्ड्स टी एच ए टी. दैट. क्या है? दैट. और टी एच आई एस. दिस. क्या है? दिस. और टी एच ई वाई. दे. तो स्टूडेंट्स फोनिक साउंड क्या था? द. अब द की जो टी एच का साउंड है इसी से कुछ और लेते हैं. टी एच का साउंड और भी होता है, वो क्या होता है? थ. क्या होता है? थ. इसके कुछ और स्पेलिंग्स है देखे. अब ये जब थ कब लगता है? जब टी एच के बाद ए ओ एंड यू आता है तो इनके क्या फोनिक साउंड होता है? थ. देखे ए ओ एंड यू. जब टी एच के नेक्स्ट वर्ड ए ओ यू आता है तो उनका फोनिक साउंड क्या होता है? थ. क्या होता है? थ. अब इसी से कुछ वर्ड्स बना के स्पेलिंग्स लिखते हैं अपन. देखे सबसे पहले लेते हैं सी एल ओ टी एच. क्या स्पेलिंग्स हुई? क्लोथ. क्या है? क्लोथ. और वर्ड्स देखे एच ई ए एल टी एच. क्या कंप्लीट है? हेल्थ. क्या है? हेल्थ. अब मैंने आपको क्या कहा था कि टी एच आता है तो ये भी जरूरी नहीं, टी एच लास्ट में भी आ सकता है. तो इसका वर्ड्स क्या हुआ? फोनिक साउंड थ. हेल्थ. क्या है? हेल्थ. और देखे एफ ओ आर टी एच. फोर्थ. क्या है? फोर्थ. और देखिए ई ए आर टी एच. अर्थ. क्या है? अर्थ. हो ना, समझ में आया आपको कि जब टी एच का जब साउंड होता है फोनिक साउंड द और थ. तो इसी तरह से लेके चलते अपन कुछ जो इस चैप्टर की स्पेलिंग्स है उसको देखे अपन. स्टूडेंट्स अब स्टार्ट करते हैं. जो स्पेलिंग्स दे रखी है और जो पिक्चर्स दे रखी है उसको हम पढ़ेंगे. ओके, सबसे पहले स्टार्ट. टी एच आर ई ए डी. थ्रेड. क्या है? थ्रेड. पिक्चर किसकी दे रही स्टूडेंट? थ्रेड की. ओके, नेक्स्ट स्पेलिंग्स देखे. नेक्स्ट टी एच आर ई ई. थ्री. क्या है? थ्री. अब थ्री में किसकी पिक्चर दे रखी है? थ्री की, क्योंकि 1 2 3. ओके, नेक्स्ट स्पेलिंग्स टी एच यू
एम बी, थम। क्या बोलेंगे इसको? थम। अब इसमें स्टूडेंट कौन सा साउंड आ रहा है? थ का। कौन सा आ रहा है? थ का। ओके, और पिक्चर किसकी दे रखी है? थंब की। ओके, नेक्स्ट स्पेलिंग्स, ई ए आर टी एच, अर्थ। क्या है? अर्थ। पिक्चर किसकी दे रखी है? अर्थ की। ओके, नेक्स्ट स्पेलिंग्स, एम ओ एन टी एच, मंथ। क्या है? मंथ। ओके, नेक्स्ट स्पेलिंग्स, सी एल ओ टी एच, क्लोथ। क्या है? क्लोथ। और पिक्चर किसकी दे रखी है? क्लोथ की। तो स्टूडेंट्स, अब आपको समझ में आया होगा कि जब टी एच का साउंड द एंड थ होता है, इसका फोनिक साउंड। ओके, अब जब स्पेलिंग देखी तो आपको भी लगा होगा कि इनका साउंड कौन सा आ रहा था? थ का। अब इसी से कुछ और स्पेलिंग से हम उसको पढ़ेंगे। नेक्स्ट, सम मोर वर्ड्स टू लर्न। स्टूडेंट, जो कुछ वर्ड्स दे रखे हैं उसको हम क्या करेंगे? लर्न करेंगे। ओके, इसमें क्या क्या वर्ड्स दे रखे हैं? स्टार्ट। सबसे पहले फर्स्ट वर्ड्स, एफ ए आई टी एच, फेथ। क्या है? फेथ। अब इसका फोनिक साउंड क्या आ रहा है? थ का ना, क्योंकि क्या दे रखा है इसमें साउंड? टी एच का, है ना। अब कुछ नेक्स्ट वर्ड देखें, टी एच ए टी, दैट। क्या है? दैट। अब इसका स्टूडेंट्स क्या साउंड आ रहा है? द का। क्या आ रहा है इसमें? द का। ओके, नेक्स्ट वर्ड, टी एच आई ई एफ, थीफ। क्या है इसमें? थीफ, क्योंकि इसका फोनिक साउंड थ का। ओके, नेक्स्ट वर्ड देखें, बी आर ई ए टी एच, ब्रीथ। क्या है? ब्रीथ। ओके, नेक्स्ट वर्ड देखिए अपन, टी एच आई एस, दिस। क्या है? दिस। इसका फोनिक साउंड द का ना। नेक्स्ट वर्ड, टी एच आई एन के, थिंक। क्या है? थिंक। नेक्स्ट वर्ड देखिए, एम ए टी एच, मैथ। क्या है? मैथ। आना ना था का फोनिक साउंड। नेक्स्ट वर्ड, एस ओ यू टी एच, साउथ। क्या है? साउथ। कुछ और वर्ड्स देखें, टी ई एन टी एच, टेंथ। ओके, नेक्स्ट, बी ए टी एच, बाथ। क्या है इसमें? बाथ। ओके, नेक्स्ट वर्ड, बी आई आर टी एच, बर्थ। क्या है? बर्थ। ओके, नेक्स्ट वर्ड, टी एच यू आर एस डी ए वाई, थर्सडे। क्या है? थर्सडे। स्टूडेंट्स, आज हमने क्या पढ़ा था? स्टूडेंट्स, आज जो अपन ने कुछ वर्ड्स पढ़े थे, आपको समझ में आया ना? इसको आप भी ऐसे कुछ वर्ड्स लिखे और इसको लर्न करें। स्टूडेंट्स, अपने जो कुछ स्पेलिंग्स देखी थी, आज हम उसी की करेंगे प्रैक्टिस टाइम। ओके, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, राइट द नेम ऑफ द फॉलोइंग पिक्चर्स। स्टूडेंट्स, जो पिक्चर्स दे रखी है उसको अपन क्या लिखेंगे? नेम्स। ठीक है, कौन सी पिक्चर्स के क्या नेम है? स्टार्ट। व्हाट इज द पिक्चर्स? इट इज चेस। की पिक्चर दे रखी, चेस की। स्टूडेंट्स, व्हाट इज द स्पेलिंग्स ऑफ चेस? अब चेस की स्पेलिंग्स क्या है? स्टार्ट। C H E S
chess. Let's again. C-H-E-S-S, chess. Students, next picture, tell me about. Yes, this is shell. What is the spellings of shell? Okay, good. S H E L L, shell. Okay, let's again. S H E L L, shell. Good now. Next picture. Shirt. क्या है? Shirt. What is the spellings of shirt? Okay, S H I R T, shirt. Complete the spellings. Next picture, students. What is this? This is watch. What is the spellings of watch? W A T C H, watch. Correct now. Let's again. W A T C H, watch. Next picture, students. This is bath. What is the spellings of bath? Start. B A T H, bath. Let's again. B A T H, bath. Students, next picture, tell me about. Good. Fish. What is the spellings of fish? Okay. F I S H, fish. Okay. Let's again. F I S H, fish. Students, question number 2. Okay. Fill in the blanks with CH, SH and TH. Students, जब फिल दे रखा है उसके अंदर क्या साउंड कंप्लीट करेंगे? CH, SH and TH. Okay, start. F R E dash dash. Complete the fill. Sound of SH क्या होगा? S H. Okay, spellings F R E S H, fresh. क्या होगा? Fresh. अब इसका फोनिक साउंड क्या रहा? श. क्या होगा इसका? श. ओके, नेक्स्ट वर्ड देखें. डैश डैश A I R. कंप्लीट द बॉक्स. साउंड ऑफ CH क्या होगा? CH. ओके, स्पेलिंग्स CHAIR, चेयर. क्या होगा? चेयर. ओके, क्या साउंड है इसमें? च का. क्या होगा? च का. ओके, नेक्स्ट वर्ड. WI dash dash. कंप्लीट द फिल. साउंड ऑफ SH क्या होगा इसमें? SH. ओके, स्पेलिंग्स WISH, विश. क्या है? विश. फोनिक साउंड श का. क्या हो रहा है इसमें? श का. नेक्स्ट वर्ड. BRU dash dash. इसमें क्या फील करेंगे? कौन सा साउंड आएंगे स्टूडेंट्स इसमें? SH. क्या होगा? SH. SH. ओके, स्पेलिंग्स BRUSH, ब्रश. क्या है इसमें? ब्रश. नेक्स्ट वर्ड देखें. डैश डैश REE. कंप्लीट द साउंड TH.
H. ओके, स्पेलिंग्स THREE 3। अब इसमें फोनिक साउंड क्या आ रहा है? थ का। क्या होगा इसमें? थ का, क्योंकि साउंड क्या था? TH का। ओके, नेक्स्ट वर्ड डैश डैश AKE। कंप्लीट द साउंड SH SH। ओके, स्पेलिंग्स SHAKE शेक। क्या होगा? शेक। नेक्स्ट वर्ड S डैश डैश OOL। कंप्लीट द साउंड। विच साउंड? गुड। CH कंप्लीट द स्पेलिंग्स SCHOOL स्कूल। क्या होगा? स्कूल। ओके, नेक्स्ट वर्ड TOR डैश डैश। कंप्लीट द साउंड। विच साउंड स्टूडेंट्स? टेल मी अबाउट। गुड, CH साउंड। CH। ओके ना? कंप्लीट द स्पेलिंग्स TORCH टॉर्च। क्या होगा? टॉर्च। इसमें साउंड कौन सा आ रहा है? च का। किसका आ रहा है इसमें? च का। नेक्स्ट वर्ड देखिए DEP डैश डैश। कंप्लीट द वर्ड्स। ओके, TH क्या वर्ड होगा इसका? डिप्थ। क्या होगा? डिप्थ। ओके, स्पेलिंग्स DEPTH डिप्थ। ओके, नेक्स्ट वर्ड BR डैश डैश। कंप्लीट द वर्ड। विच साउंड स्टूडेंट्स? गुड, TH ओके, स्पेलिंग्स BATH बाथ। क्या होगा? बाथ। साउंड क्या आ रहा है इसमें? पानी साउंड थ का ना। नेक्स्ट वर्ड देखिए डैश डैश OP। कंप्लीट द वर्ड। विच साउंड? गुड, SH स्पेलिंग्स SHOP शॉप। क्या होगा? शॉप। नेक्स्ट वर्ड डैश डैश READ। कंप्लीट द वर्ड। विच साउंड? गुड, TH स्पेलिंग्स THREAD थ्रेड। क्या होगा? थ्रेड। स्टूडेंट्स, आज हमने क्या पढ़ा था? साउंड ऑफ TH और क्वेश्चन नंबर फर्स्ट एंड क्वेश्चन नंबर सेकंड। स्टूडेंट्स, आज जो हमने पढ़ा आपको समझ में आया होगा, है ना? अगर आपको समझ में नहीं आए तो आप जो वीडियो है उसको आप 1 या 2 बार उसको जरूर देखें, आपको जरूर समझ में आएगा। थैंक यू।